we shall be talking on a concept that is a scale and levels of measurement. You all are familiar with these two distinct concepts, a scale and measurement as well. स्केल का इस्तेमाल करते हो ना, स्केल नापने का, एंड दिस इज ऑल अबाउट मेजरमेंट, मतलब हाउ टू मेजर इज रिलेटेड टू सम स्केल. सो यू कैन सी हियर इन दिस स्लाइड, मेजरमेंट इज द प्रोसेस ऑफ असाइनिंग न्यूमरल्स टू द एट्रीब्यूट्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स अकॉर्डिंग टू सम रूल्स. सो वी मेजर एनीथिंग. We have already discussed about the interrelationship and differences between measurement, evaluation, assessment and similar concept like test, etc. So measurement have certain skill, a scale. You can see here Stevenson 1951. What he is telling, there are at least four different ways of assigning numerals to the attributes of the objects, and based on these four ways there are four levels or a scale of measurement. As you can see in this slide, nominal, ordinal, interval and ratio. So we are to discuss here four levels or scales of measurement. मतलब नापने का अलग अलग पैमाना है, किस तरह से नापते हैं. So the first one is, as you can see here, nominal scale. There is a word, classification and categorization. This is the key word in the concept of nominal scale of measurement. मतलब यह किस तरफ इशारा करता है, क्लासिफिकेशन की बात करता है, कैटेगराइजेशन की बात करता है. आगे आएगा, लेकिन जैसे हमको आंख के आधार पे यदि क्लासिफाई करना है तो क्या होगा, ब्लू आइट, इफ ब्लैक आइट, देर मे बी ए कंसेप्ट ऑफ ग्रीन आइट. सो दी कैटेगराइजेशन इज मेड ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन एट्रीब्यूट्स और कैरेक्टरिस्टिक्स. सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ नॉमिनल स्केल. सो इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड और रिमेंबर द बेसिक कंसेप्ट ऑफ nominal scale, you must remember the keyword that is classification or categorization. मतलब यह कि हमको इस तरह से याद रखना है कि nominal scale में हम categorization की बात करते हैं. और यहां देखो नीचे कुछ examples है, nominal scale consists of qualitative distinction. You must be knowing quantitative or qualitative. क्वांटिटेटिव जिसको क्वांटिफाई कर सकते हैं, और ये यहां क्वांटिफिकेशन की बात ही नहीं कर रहा. नॉमिनल स्केल ऑफ मेजरमेंट इज आल्सो नोन एज क्लासिफिकेटरी मेजरमेंट एज क्लासिफिकेशन इज द सेंट्रल थीम आइडिया और एक्ट ऑफ द स्केल. मतलब इसमें सबसे ज्यादा सेंट्रल कंसेप्ट क्या है, क्लासिफिकेशन का. और फिर आगे देखो कि इट इज द लोएस्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट आउट ऑफ ऑल द फोर मेजर्स which we have to discuss, nominal, ordinal to ratio, the first one and the lowest level of measurement is nominal scale. And you can see few examples of classification, Hindu, Muslim, Sikh, this is a category. Another category, primary, secondary, higher education, you can say primary education, secondary education, higher education. Types of government, you can say socialist, capitalist and republican. So this is all about categorization. The last bullet you can see,
In nominal measurement, members of any two groups are never equivalent, but all members of any one group are always equivalent. So there is a concept of group. Out of the group, equivalence का concept नहीं है, लेकिन यदि inside the group की बात करते हैं, तो क्या है वो equivalent की बात करता है. तो nominal scale के बारे में उसी से related एक और slide है, इसको भी देख लो तुम लोग. Admissible statistics मतलब यदि डाटा या स्केल जिससे हमने डाटा कलेक्ट किया है वो नॉमिनल लेवल का है तो हम कौन कौन सा स्टैटिस्टिक्स इस्तेमाल कर सकते हैं. यू कैन सी हियर फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी देख सकते हैं, परसेंटेज देख सकते हैं, प्रोपोर्शन देख सकते हैं, मोड तुम लोग पढ़ चुके हो, मोड मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ अकरेंस, और कोफिशियंट ऑफ कंटीजेंसी. What is this coefficient of contingency? Coefficient of contingency is a coefficient of association that tells whether two variables or data sets are independent or dependent on each other. So contingency coefficient can be used to estimate the extent of the relationship between two variables. और example में है coefficient of association और फिर coefficient of similarity. मतलब ये क्या कह रहा है कि relationship बताता है कि कितना relation है दो variable के बीच में, इसी को coefficient of contingency कहते हैं. एक नया word था इसलिए हमने इसको अलग से explain कर दिया. दूसरा देखो कि addition, subtraction, multiplication and division are not permissible as the identifying numerals themselves cannot be legitimately added, subtracted, multiplied or divided. मतलब जो तुम्हारे पास categorization है उसको तुम add या subtract नहीं कर सकते हो, इसलिए ये जो तुम्हारा basic mathematical operation है इसका भी इस्तेमाल हम इस तरह के स्केल से प्राप्त डाटा में नहीं कर सकते हैं. कर क्या सकते हैं, ऊपर तुमने देखा फ्रीक्वेंसी, परसेंटेज एक्सेट्रा. एंड द लास्ट बुलेट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज मोस्ट एलिमेंट्री एंड सिंपल. सम एक्सपर्ट्स डू नॉट कंसीडर नॉमिनल मेजरमेंट एज मेजरमेंट. मतलब कुछ एक्सपर्ट जो है मेजरमेंट एंड इवेल्युएशन के या रिसर्च के, उनका कहना है कि नहीं ये तो कैटेगराइजेशन लोगों ने कर दिया है कि स्केल ऑफ मेजरमेंट की एक कैटेगोरी है, लेकिन सही माने में कैटेगरी नहीं है क्योंकि इसमें कुछ होता नहीं है. क्योंकि जब भी एक चीज ध्यान से सुनो जो स्लाइड में नहीं है, जब भी हम मेजरमेंट की बात करते हैं तो मेजरमेंट में दो चीज का होना जरूरी है. पहला क्या है कि यूनिट कितना होगा, बाद में इस और एक क्लियर हो जाएगा तुमको, और दूसरा ट्रू जीरो. तो इस स्केल में दोनों में से कोई नहीं है. इस स्केल में न तो ट्रू जीरो है और न यूनिट का कंसेप्ट है. इससे थोड़ा बेटर है दूसरा स्केल जिसका नाम क्या है, ऑर्डिनल स्केल ऑफ मेजरमेंट. यहां भी देख रहे होंगे कि यहां भी एक की कंसेप्ट है. क्या है वो? रैंकिंग है. रैंकिंग मतलब इसमें क्या काम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रैंकिंग का मतलब यह कि ऑर्डिनल लेवल ऑफ स्केल को समझने के लिए, याद रखने के लिए द कंसेप्ट रैंकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. रैंकिंग को याद रखिए कि इसमें क्या करते हैं, रैंकिंग करते हैं. जैसे मान लो कि अब एक हम परीक्षा लेते हैं, किसी स्टूडेंट की एक परीक्षा होती है जिसमें पहला रैंक, दूसरा रैंक, स्लाइड में भी आएगा, पहला रैंक दे देते हैं, दूसरा रैंक दे देते हैं, तीसरा रैंक दे देते हैं. इससे यह तो पता चल जाता है कि कौन फर्स्ट है, कौन सेकेंड है, कौन थर्ड है और कौन एंथ है. लेकिन इससे यह नहीं पता चलता है कि पहले और दूसरे का कितना अंतर था, दूसरे और तीसरे का कितना अंतर था. यह क्यों नहीं पता चलता है, क्योंकि यहां भी वही प्रॉब्लम है इस स्केल में. रैंकिंग से हम काम चला लेंगे, लेकिन यहां भी न ट्रू जीरो है और न यूनिट का कंसेप्ट है. और इसीलिए तुम आगे देखोगे, ये सुपरवाइजर आस्क्ड टू रैंक एम्प्लॉइज इन टर्म्स ऑफ हाउ वेल दे परफॉर्म देयर वर्क. सुपरवाइजर कंसीडर्स द बेस्ट वर्कर, द सेकेंड बेस्ट एंड सो ऑन. जैसा हमने एग्जाम्पल दिया वही बात इधर भी कर रहा है. दूसरा एग्जाम्पल, द डाटा प्रोवाइड नो इन्फॉर्मेशन
about the amount that the workers differ in job performance. The data may reveal that worker A is better than worker B in doing work, but it cannot be reply how much better. यदि उसको आगे भी हम पढ़ा दें कि A है, B है, C है, C से better B है, B से better A है, तो उसे ये पता नहीं चलता है कि कौन किससे कितना better है, जो हम पहले ही तुमको बता चुके हैं. This is the second level of measurement we have already pronounced. और यहाँ देखो एक चीज, their rank, order or merit position within their own group or class with respect to some quality, property or performance. जैसे highest होगा, lowest होगा, smaller है, heavier है, lighter है, brighter है, harder है, ये बता देगा. मान लो कि हम इस attributes के आधार पे rank करें, जैसे इस class में सबसे लंबा कौन है, फिर दूसरा लंबा कौन है, फिर तीसरा लंबा कौन है, तो हम कैटेगराइज कर सकते हैं, सॉरी उसको हम रैंक कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं बता सकते हैं कि पहले दूसरे का अंतर कितना है, दूसरे तीसरे का अंतर कितना है, तीसरे चौथे का अंतर कितना है, इसी तरफ इशारा कर रहा है. और प्रकारांतर से इस स्केल का भी लिमिटेशन झलक रहा है कि इसमें रैंकिंग की बात हम कर लेते हैं, उससे बेटर है, नॉमिनल स्केल से बेटर है, लेकिन इसमें भी न ट्रू जीरो का कंसेप्ट है और न यूनिट का कंसेप्ट है. यदि यूनिट का कंसेप्ट होता तो हमको ये पता होता कि पहला स्टूडेंट के रैंक और दूसरे स्टूडेंट के रैंक में जो डिफरेंस है वो कितने का है, दूसरे और तीसरे में कितने का डिफरेंस है, तीसरे चौथे में कितने का डिफरेंस है. और यदि ये नहीं है तो इसका क्या मतलब है कि यूनिट का कंसेप्ट नहीं है. आगे देखो, the limitation of such scales lies in the fact that the units along the scales are unequal in size, jiski baat humne dekho, unequal interval measurement, and they do not incorporate absolute zero point jo humne tumko bataya. Suppose in an achievement test A, B, C and D get 4, 8, 12 and 16 ranked respectively. Kitna kitna ank paya, कितना, 8, 4, 8, 12, 16. तो डिफरेंस कितने का है, 4, 4, 4. अब वहां पढ़ो, ranks 4 point above A. मतलब A और A, A से B, चार रैंक, B ranks 4 रैंक ज्यादा है, मतलब ये रैंकिंग पोजीशन है. A को कैमा रैंक है चौथा है, एंड दिस अब D ranks 4 point above D. And that of C and D is equal because in ordinal scale rank values which may be equally spaced do not convey that the underlying properties will also be equal. मतलब फिर वही कह रहा है, ये ranking का जो है लेकिन कितना का अंतर है, achievement test में कौन कितना जान रहा है इसके बारे में, उसी तरह का एक और example देखो. In a creativity test, A, B, C get 70, 90 and 100 respectively. मतलब A कितना प्राप्त करता है, B कितना, 70, 90, 90, 100. तो ये देखो कि क्या कह रहा है, difference between rank first and second is of 20, whereas between third and second is 10. मतलब कोई absolute नियम यहाँ नहीं है, यूनिट का कोई कंसेप्ट नहीं है, इसीलिए इसके बीच तो 20 का अंतर है और इसके बीच कितने का अंतर है, फिर भी ये पहला, ये रैंक इसका ए है, इसका बी है, इसका सी. तो मतलब कि प्रकारांतर से इशारा क्या कर रहा है कि यूनिट का कंसेप्ट जो है वो उसमें नहीं है, जीरो तो नहीं है. बोथ दीज डिफरेंसेज आर इक्वली स्पेस्ड इन टर्म्स ऑफ रैंक, रैंक के टर्म में इक्वल है, लेकिन ये पहला ये दूसरा यदि तीसरा मान ले तो दूसरे और तीसरे में रैंक सबका आ रहा है, लेकिन यहाँ डिफरेंस कितने का है, 20 का, और यहाँ कितने का, 10 का. सो दिस इज इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट टू अंडरस्टैंड, तुमको समझने के लिए. इसी से रिलेटेड और है इंटरवल स्केल, मतलब नॉमिनल ऑर्डिनल के बाद तीसरा स्केल क्या आ गया, देखो इसमें एक
लिखा हुआ है ऊपर क्या लिखा हुआ है इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट हां नीचे कॉस्ट में क्या है यूनिट नॉट ट्रू जीरो मतलब इस कांसेप्ट इस स्केल ऑफ मेजरमेंट की खासियत क्या है कि इसमें यूनिट का कांसेप्ट है लेकिन इसमें भी ट्रू जीरो का कांसेप्ट नहीं और एक चीज और ध्यान दो कि इस स्केल का सोशल साइंस में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है अरे एक स्केल था वो तुम्हारा तो हम लोग आम तौर पे वैसे तो कई तरह के कोरिलेशन है दो कोरिलेशन की बात करते हैं एक रैंक डिफरेंस कोरिलेशन और दूसरा प्रोडक्ट मूवमेंट कोरिलेशन एक को हम इंडिकेट करते हैं रो से रैंक डिफरेंस और दूसरे को करते हैं आर से तो जब डाटा ऑर्डिनल लेवल का होगा तो हम ये रैंक डिफरेंस कोरिलेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन ये आर का इस्तेमाल हम लोग नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसके लिए ये सुटेबल स्केल ऑफ मेजरमेंट नहीं है तो रैंक डिफरेंस कोरिलेशन में भी बहुत सारे ये साइकोलॉजिकल स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट को लगाना है जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट तुम्हारा कौन सा है सबसे इम्पोर्टेंट है तुम्हारा ये रैंक डिफरेंस कोरिलेशन उसमें लगा सकते हैं प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन उसमें हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते थर्ड लेवल ऑफ मेजरमेंट है थर्ड लेवल ऑफ मेजरमेंट भी क्या है इंटरवल स्केल ये नॉमिनल और ऑर्डिनल से बेटर है ग्रेजुअली जैसे हम लोग पहले से दूसरे तीसरे और चौथे की तरफ जाएंगे स्केल का लेवल जो है वो सुधरता चला जाता है इसमें क्या है यूनिट ऑफ मेजरमेंट इज इक्वल और इंटरवल स्केल में क्या है एब्सोल्यूट जीरो या ट्रू जीरो का कंसेप्ट नहीं है और फिर ये द मेजर स्ट्रेंथ ऑफ इंटरवल स्केल लाइज इन द फैक्ट दैट दे हैव इक्वल यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट जो बात कहे However, they do not possess a true zero. For example, यहाँ इसको ध्यान से देखना. For example, Fahrenheit and centigrade scale of thermometer and scores on intelligence test. ठीक है? आप देखो, इसको समझे. Last paragraph में देखो. कि यदि कोई आदमी कहता है कि थर्मोमीटर बताता है कि मंडे को 40 डिग्री टेम्परेचर है ठीक है और ट्यूसडे को 20 डिग्री है तो क्या हम इससे कह सकते हैं कि मंडे का जो टेम्परेचर है वो ट्यूसडे का दूना है नहीं कह सकते दूसरा एग्जाम्पल यदि हम ले जैसे मान लो एक आदमी का आईक्यू यहां देखो एक आदमी का आईक्यू कितना है 90 है और दूसरे आदमी का आईक्यू कितना है 135 तो हम 90 प्लस 45 यदि करते हैं तो ये 135 होता है लेकिन हम नहीं कह सकते हैं यदि इसको ए माने इसको बी माने तो हम नहीं कह सकते हैं कि बी का आईक्यू ए से डेढ़ गुना है तब जबकि 90 से डेढ़ गुना है वैल्यू 135 का ये क्यों नहीं कह सकते हैं इसीलिए नहीं कह सकते हैं कि इस स्केल में यूनिट का कंसेप्ट तो है लेकिन एब्सोल्यूट जीरो का नहीं है यदि एब्सोल्यूट जीरो या ट्रू जीरो का कंसेप्ट होता इस स्केल में तो हम कह सकते थे लेकिन दूसरा हम कह सकते हैं कि ये एक व्यक्ति है जो 40 केजी वजन उठाता है बी एक दूसरा व्यक्ति है जो 80 केजी वजन उठाता है यहां हम कह सकते हैं कि ए का दुगुना उठाता है बी क्यों क्योंकि इस ये जो स्केल ऑफ मेजरमेंट है ये इससे हायर ऑर्डर का है जो हम लोग आगे देखेंगे
वो इंटरवल स्केल का नहीं है, वो रेशियो स्केल का है। अब इसमें देखो कि ये कौन कौन सी चीज हम यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्पेशली फॉर रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू एंड द सिलेक्शन ऑफ सर्टेन स्टैटिस्टिकल मेजर्स। द कॉमन स्टैटिस्टिक्स यूज्ड इन सच मेजरमेंट्स आर अर्थमेटिक मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन, पियर्सन आर। अभी हमने कहा कि उसमें जो रैंक डिफरेंस कोरिलेशन है वो ऑर्डिनल में लगा सकते हैं, लेकिन यहां हम आर का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उससे ये सुपीरियर है। एंड अदर स्टैटिस्टिक्स बेस्ड ऑन देम। और ये बुलेट देखो, रिसर्च में पैरामेट्रिक टेस्ट माना जाता है टी टेस्ट और एफ टेस्ट, उसमें भी हम डाटा टी टेस्ट और एफ टेस्ट का ये स्केल ऑफ मेजरमेंट इंटरवल स्केल का है तो हम लगा सकते हैं। एक यही नहीं, एक चीज छोड़ के दी ओनली स्टैटिस्टिक्स व्हिच वी कैन नॉट अप्लाई इन द इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट इज द कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। ये कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है? कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन देखो लिखा हुआ है नीचे, स्टैंडर्ड डेविएशन टू द अल्टीमेट मीन। स्टैंडर्ड डेविएशन इज फिक्स्ड। ये द रीजन इज दैट द कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन इज सॉर्ट ऑफ रेशियो ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन टू अल्टीमेटिक मीन। मतलब ये क्या है, मीन से डाटा कितना वैल्यू है, ये निकलता है, यहां देख लो एसडी बाय मीन। अब ये क्यों नहीं, मतलब ये जो निकालने का है एस डी और मीन से जो हम लोग निकालते हैं, क्या निकालते हैं? कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। और ये कह रहा है कि इंटरवल स्केल में बाकी एफ टेस्ट भी यूज कर सकते हैं, टी टेस्ट भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि ये इसका और इसका रेशियो होता है। कारण देखो, यहाँ कारण दे रहा, स्टैंडर्ड डेविएशन इज ए फिक्स्ड डेविएशन ऑन द मेजरमेंट स्केल बिकॉज इट इज नॉट अफेक्टेड बाय शिफ्ट इन द जीरो पॉइंट। मतलब जीरो पॉइंट यदि शिफ्ट करेगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन तो सेम रहेगा, उसमें परिवर्तन नहीं होगा। बट व्हाट विल हैपन टू मीन, बट मीन इज लाइकली टू वेरी व्हेनेवर देयर अकर्स ए शिफ्ट इन द जीरो पॉइंट। मतलब या इसमें तो जीरो पॉइंट का कंसेप्ट ही नहीं है, ट्रू जीरो का कंसेप्ट नहीं है, तो मीन की शिफ्ट करने से क्या होगा कि वैल्यू शिफ्ट कर जाएगा। और जब वैल्यू शिफ्ट कर जाएगा तो चूंकि ये एसडी और मीन का रेशियो है, इसलिए ये वैल्यू भी क्या होगा, ये वैल्यू भी शिफ्ट कर जाएगा। मीन जब शिफ्ट करेगा, व्हेन द मीन इज अफेक्टेड द कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन विल ऑल्सो बी अफेक्टेड। तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हम लोग नहीं निकाल सकते हैं। क्यों नहीं निकाल सकते हैं? क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन और मीन का रेशियो होता है। यह स्टैंडर्ड डेविएशन तो शिफ्ट नहीं करेगा ट्रू जीरो से, एब्सोल्यूट जीरो से या जीरो वैल्यू से, लेकिन मीन चेंज कर जाएगा। और जब दोनों रेशियो में से कोई भी एक चेंज करेगा तो क्या होगा, एंड सो इट इज एडवाइजेबल नॉट टू कैलकुलेट द कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन फ्रॉम इंटरवल मेजरमेंट। और एक चीज और, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्केल ऑफ मेजरमेंट फ्रॉम साइकोलॉजी एंड एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू, वी कैन से फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ सोशल साइंस, बिकॉज द नेक्स्ट स्केल विच इज सुपीरियर टू इंटरवल स्केल दैट इज रेशियो स्केल इज बींग यूज इन फिजिकल साइंस। इट इज जनरली इट इज नॉट बींग यूज इन सोशल साइंसेज एंड सब्जेक्ट लाइक साइकोलॉजी एंड एजुकेशन। The last and the unit and a true zero. It is a scale which is having unit as well as true zero. It is the highest level of measurement you can see, because it has all the properties of nominal, ordinal, and interval scales. It has an absolute or true zero point. मतलब बाकी शुरू का जो इसको दो scale था nominal और ordinal, उसमें तो ना यूनिट था और ना ट्रू जीरो था। जो तीसरा हमारा स्केल हुआ
उसमें यूनिट है ट्रू जीरो नहीं है और इसमें क्या है और यही यही एक कारण है कि इसको सबसे सुपीरियर मानते हैं इन ए रेशियो स्केल ऑफ स्केल रेशियो ऑफ नंबर्स डू नॉट रिफ्लेक्ट रेशियो ऑफ मैग्नीट्यूड हियर मेजर्स आर नॉट एक्सप्रेस्ड इन इक्वल यूनिट्स बट आर ऑल्सो टेकन फ्रॉम ए ट्रू जीरो अब ये एग्जाम्पल हमने जो यहाँ 40 और 80 वाला दिया था उसी तरह का एक एग्जाम्पल यहाँ दिया हुआ है कि यदि ए 200 केजी उठाता है बी तो हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं बी से दोगुना उठाता है हाँ एग्जाम्पल्स ऑफ सच स्केल्स आर मेजरमेंट ऑफ लेंथ लेंथ को कैसे नापते हैं यू नो बेटर विड्थ को कैसे मापते हैं वेट को कैसे मापते हैं कैपेसिटी को कैसे मापते हैं लाउडनेस हर जगह के टर्म में उसको भी मापते हैं तो ये इधर इशारा करता है इन द मेजरमेंट ऑफ ऑल दीज एट्रीब्यूट्स ऑल द कंसर्न मेजरिंग स्केल्स स्टार्ट फ्रॉम ए ट्रू जीरो सो ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है दिस स्केल परमिट्स स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग द कंपैरेटिव रेशियो इन रिलेशन टू सम क्वालिटी और प्रॉपर्टी इसीलिए ये बी का दूना है यदि ये डाटा इंटेलिजेंस वाला यदि इस लेवल के स्केल को कवर कर पाता इमेजिनरी एग्जांपल है तो हम कह सकते थे कि बी जो है वो ए से डेढ़ गुना इंटेलिजेंट है या टेम्परेचर की बात हम कर सकते थे वहां कि मंडे को जो हमारा टेम्परेचर था वो ट्यूसडे से जो रिलेशन था उसका कितना था दिखा रहा है 40 और 20 तो दोनों के बीच डबल का कंसेप्ट यहां डबल का कंसेप्ट क्यों आ रहा है इसी वजह से इन फिजिकल साइंस हम पहले ही कह चुके हैं या फिर देखो इन फिजिकल साइंस बी यूजुअली कम अक्रॉस सच टाइप्स ऑफ मेजर्स बट इन एजुकेशन साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी सच मेजर्स आर क्वाइट अनकॉमन आमतौर पे नहीं इस्तेमाल होता है इन एजुकेशन साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी वी फ्रीक्वेंटली इनकाउंटर इंटरवल मेजरमेंट बिकॉज मोस्ट ऑफ द डाटा ऑब्टेंड फ्रॉम मेजरमेंट इन दीज साइंसेज आर सच दैट बी एस्योर एन इक्वल यूनिट ऑफ मेजरमेंट एंड आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट इसीलिए इसमें क्या इस्तेमाल हम लोग नहीं करते हैं तो एक तो तुम लोग ने देखा कि कौन कौन सा स्केल का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और दूसरा कि किस किस स्टैटिस्टिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं तो पहला नॉमिनल स्केल जो है हमारा नॉमिनल स्केल जो है उसमें क्या करना है क्या याद रखना है कैटेगराइजेशन क्लासिफिकेशन तुमने देखा प्राइमरी एजुकेशन सेकेंडरी एजुकेशन और फिर बहुत सारे एग्जांपल दिए गए दूसरे में देखा कि रैंक इज वेरी इंपॉर्टेंट रैंकिंग पहला दूसरा लेकिन रैंकिंग में क्या है कि पहला दूसरा तीसरा रैंकिंग तो है लेकिन पहले दूसरे दूसरे तीसरे तीसरे चौथे का जो डिफरेंस है वो इक्वल नहीं है क्योंकि वहाँ यूनिट का कंसेप्ट नहीं है तीसरे में देखा कि ट्रू जीरो का कंसेप्ट वहाँ भी नहीं है कौन सा स्केल है वो इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट और इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट में यूनिट का कंसेप्ट है लेकिन ट्रू जीरो का नहीं है और इसीलिए हमने इंटेलिजेंस और फारेनहाइट थर्मोमीटर का क्योंकि यदि कह दे टेम्परेचर को यदि मान लो कि एक परीक्षा होती है और एक परीक्षा में किसी स्टूडेंट को जीरो मार्क्स आ जाता है तो क्या हम कह सकते हैं कि उसका नॉलेज जीरो है यदि आईक्यू का एक टेस्ट लिया गया और उसमें मान लो कि किसी का स्कोर जीरो आ गया हाइपोथेटिकल एग्जांपल ही मान लो तो हम क्या कह सकते हैं कि उसका इंटेलिजेंस जीरो है नहीं कह सकते लेकिन जब कोई आदमी 20 किलो उठाता है दूसरा 40 उठाता है तो हम कह पाते हैं क्योंकि वो रेशियो स्केल में यूनिट और तो ये शुरू के जो दो स्केल है हमारे उसमें तो हमारा यूनिट का भी कंसेप्ट नहीं और न फिर ट्रू जीरो का तीसरा जो स्केल है जिसका हम लोग सोशल साइंस में एजुकेशन में ज्यादा इस्तेमाल करते हैं साइकोलॉजी में इस्तेमाल करते हैं उसमें ट्रू जीरो का कंसेप्ट नहीं है लेकिन यूनिट का कंसेप्ट है और उसमें सारे स्टैटिस्टिक्स भी हम लगा सकते हैं सारे स्टैटिस्टिक्स में तुमने देखा कि सिर्फ टी टेस्ट भी एफ टेस्ट भी लगा सकते हैं क्या नहीं लगा सकते हैं सिर्फ कोफिशिएंट ऑफ वेरियंस क्यों नहीं लगा सकते हैं क्योंकि ट्रू जीरो के बदलने से वो वैल्यू बदल जाए तो नहीं निकाल सकते बाकी शुरू में देखा कि वहां तो सिर्फ परसेंटेज वगैरह से तुमको शुरू में काम निकालना है मोड वगैरह का दूसरा में तुमने देखा मुख्य रूप से कोरिलेशन और वो भी कोरिलेशन कौन सा कोरिलेशन रैंक डिफरेंस कोरिलेशन क्योंकि रैंकिंग और रैंक डिफरेंस कोरिलेशन को
थोड़ा सा इंफीरियर माना जाता है प्रोडक्ट मोमेंट कोरिलेशन जिसको हमने आर नाम दिया उससे, और जो हमारा इंटरवल स्केल है उसमें हम सब चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं सिवाय एक के, वो क्या था कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। क्यों नहीं कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते थे? सो स्केल ऑफ मेजरमेंट जानने से स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट का भी सीधा रिलेशन है। और एक चीज और तुमको बता दें, हालांकि ये आगे की चीज है, रिसर्च वगैरह में जब हम स्केल चूज करते हैं तो हमारे पास दो तरह के स्केल ये स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट होते हैं, एक होते हैं पैरामेट्रिक और दूसरे होते हैं नॉन पैरामेट्रिक। ये पैरामेट्रिक टेस्ट जो होते हैं वो ज्यादा पावरफुल माने जाते हैं। तो पैरामेट्रिक टेस्ट का नाम कुछ लिखा हुआ था इसमें, जैसे टी है, एफ है, दीज आर पैरामेट्रिक टेस्ट। तो पैरामेट्रिक टेस्ट के इस्तेमाल की एक शर्त ये भी है कि स्केल का लेवल जो हो, जिससे डाटा कलेक्शन हो, किस लेवल का हो, नॉमिनल और ऑर्डिनल नहीं हो, एटलीस्ट इंटरवल हो। एटलीस्ट क्या, इंटरवल ही हो, क्योंकि हम लोगों ने तो यहाँ देखा कि रेशियो स्केल का इस्तेमाल आमतौर पर दर करते हैं। तो हम समझते हैं कि चार तरह के स्केल की हमने बात की, सबका मतलब समझा, याद रखा, कैटेगराइजेशन पहला, रैंकिंग दूसरा, यूनिट बट नॉट एब्सोल्यूट जीरो, एंड द लास्ट यूनिट एज वेल एज रेशियो स्केल जो कहा, तो ये रिलेटिव इसका इंप्लीकेशन। मतलब कि यदि हमको स्केल ऑफ मेजरमेंट की जानकारी होगी तो न केवल हम स्टैटिस्टिक्स सजेस्ट कर सकते हैं, बाकी इसके और भी फील्ड में इम्प्लीकेशंस है। सो हम लोगों ने स्केल ऑफ मेजरमेंट के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। इससे संबंधित कोई तुम लोगों का प्रश्न यदि हो तो पूछ सकते हो। लेक्चर यहीं खत्म। क्वेश्चन सेशन, यू कैन पुट सम क्वेश्चंस। यस सर, टेम्परेचर सर जो ये है फिजिकल साइंस का कॉन्सेप्ट है और हम लोग जानते हैं कि 0 डिग्री सेल्सियस होता है या फिर 0 डिग्री केल्विन होता है, तो फिर इसका मेजरमेंट सर हम लोग रेशियो स्केल ऑफ मेजरमेंट पे क्यों नहीं करते? देखो रेशियो स्केल ऑफ मेजरमेंट में, या देखो अभी एग्जांपल सब रेशियो स्केल ऑफ मेजरमेंट, लेंथ, विड्थ, वेट, कैपेसिटी, लाउडनेस एंड द लाइन। टेम्परेचर को इसमें नहीं डाला। दूसरी बात कि यहाँ दूसरे ढंग से कि हमने जो तुम्हें बताया था कि ये 90 और 135 का जो रिलेशनशिप है इंटेलिजेंस का, या ये 40 डिग्री और 20 डिग्री का, मतलब कि मंडे को यदि 40 डिग्री टेम्परेचर है और ट्यूसडे को 20 डिग्री टेम्परेचर है, तो हम नहीं कह सकते हैं कि मंडे को जो टेम्परेचर है वो ट्यूसडे का दूना है। यद्यपि मैथमेटिकली इसको हम कह सकते हैं, न्यूमेरिकली इसको कह सकते हैं कि 20 का दूना 40 होता है, लेकिन ये टेम्परेचर फील करने की जो बात हुई, ये 40 डिग्री टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा। उसी तरह से यहाँ इंटेलिजेंस में भी देखो कि आदमी का इंटेलिजेंस तो 90 है और दूसरे का 135 है, लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि ये जो व्यक्ति है वह उससे व्यक्ति बी डेढ़ गुना इंटेलिजेंट है? नहीं कर सकते हैं। इसीलिए ये लिमिटेशंस है हमारे इंटरवल स्केल का। रेशियो स्केल में जो मेजरमेंट होता है जैसे लेंथ का, जिसका एग्जांपल हमने दिया था, और इसमें है भी देख सकते हो तुम कि ए लिफ्ट्स 200 केजी एंड बी 100 केजी, हेयर वी कैन कंक्लूड दैट ए लिफ्ट्स ट्वाइस ऑफ बी। हमने पहले भी एग्जाम्पल लिया था कि कैसे है, हम कह सकते हैं कि एक व्यक्ति इतना उठाता है और दूसरा व्यक्ति इतना उठाता है तो दूना उठाता है, लेकिन ये हम नहीं कह सकते हैं कि यहाँ टेम्परेचर जो ये टेम्परेचर है वो, तो यहाँ देखो जैसे 35 डिग्री है, 40 डिग्री है, 45 डिग्री है, 50 डिग्री है, ग्रेजुअली एक डिग्री जब बढ़ता है तो हीट का जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जैसे 49 डिग्री और 50 डिग्री के बीच का जो डिफरेंस है, 48 डिग्री और 47 डिग्री के बीच का डिफरेंस उतना ही नहीं है। जैसे ही थोड़ी सी भी गर्मी बढ़ती है तो ज़्यादा आदमी गर्मी फील करता है। और एक तो यहाँ देखा कि उस रूप में तो विड्थ लेंथ जैसे हम नाप करते हैं तो उसमें कंसेप्ट जो है वो क्लियर है
और इसीलिए उस कंसेप्ट ने जो टेम्परेचर के मेजरमेंट की बात करता है और 40 डिग्री और 20 डिग्री के बीच का डिफरेंस हाफ न होने की बात करता है, तो इसीलिए करता है कि इसको डाला है कि इसमें इंटरवल स्केल में रेशियो स्केल में। और किसी का कोई क्वेश्चन? सर ये ट्रू जीरो क्या होता है सर? ट्रू जीरो देखो, शुरू का जो हमने कंसेप्ट लिया हुआ है नॉमिनल स्केल और ऑर्डिनल स्केल, इसमें हमने एग्जांपल क्या दिया? इसमें हमने एग्जांपल दिया कि यहाँ हम लोग कैटेगराइजेशन की बात करते हैं और यहाँ हम लोग रैंकिंग की बात करते हैं। जी सर। तो जैसे अब हम किसी को कैटेगराइज करते हैं तो उसमें यूनिट का भी कंसेप्ट नहीं है और ट्रू जीरो का भी कंसेप्ट नहीं है। मतलब स्केल जो होता है उसमें दो चीजों का होना है, एक तो जीरो का कंसेप्ट, ट्रू जीरो का कंसेप्ट, और दूसरा यूनिट का कंसेप्ट। तो इस दोनों में यूनिट का भी कंसेप्ट नहीं है, ट्रू जीरो का भी कंसेप्ट नहीं है। इंटरवल स्केल में हम लोगों ने देखा कि यूनिट का कंसेप्ट तो है और उसमें बहुत सारे एग्जांपल है। मेजर स्ट्रेंथ ऑफ इंटरवल स्केल लाइज इन द फैक्ट दैट दे हैव इक्वल यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट, हाउएवर दे डू नॉट पोजेस ए ट्रू जीरो। और ये ट्रू जीरो नहीं होने की वजह से ही हम नहीं कह पाते हैं कि ये जो वैल्यू है आईक्यू का उसका डेढ़ गुना ये है, अदरवाइज हम कह पाते। तो ये ट्रू जीरो का मतलब यही है, ये एक जीरो वैल्यू है, इसीलिए वहां जीरो इज ऑन दिस थर्मोमीटर्स डज नॉट इंडिकेट ए टोटल एब्सेंस ऑफ हीट। मतलब टोटल एब्सेंस ऑफ हीट की बात यहाँ नहीं कर रहा है। और फिर ये एग्जांपल भी अभी हमने इसको एक्सप्लेन भी किया एक दूसरे के क्वेश्चन के क्रम में। तो ट्रू जीरो का मतलब यही हो गया कि हम ये डिसीजन नहीं ले सकते, मतलब यूनिट का कंसेप्ट है लेकिन ट्रू जीरो का कंसेप्ट नहीं है। और पहले वाले स्केल में जब हम लोग देख रहे थे तो ऑर्डिनल स्केल का एग्जांपल देखो कि ऑर्डिनल स्केल में हम लोगों ने जो यहाँ एग्जांपल लिया है, इन ए क्रिएटिविटी टेस्ट ए बी एंड सी गेट 70, 90, 70, 90 एंड 100 लिया ना, और ये पहला रैंक दूसरा रैंक और तीसरा रैंक इसको दिया, लेकिन पहले रैंक और दूसरे रैंक सॉरी ये 70-90 के बीच का डिफरेंस कितना है? 20 और इसके बीच का डिफरेंस कितना है? 10। फिर भी रैंक यदि हम देते हैं तो क्या दिए हैं? डिफरेंस बिटवीन द रैंक फर्स्ट एंड सेकंड इज 20, वेयर एज बिटवीन थर्ड एंड सेकंड इज 10। तो रैंक जो दिया गया, हालांकि इसने रैंक मार्क्स के आधार पे नहीं दिया, उल्टा रैंक कर दिया, लेकिन रैंक जनरली करना क्या चाहिए था? सीधा करना चाहिए था। तो रैंकिंग जैसे हाईएस्ट किसको आएगा? 100 को। तो ये पहला रैंक है और ये दूसरा रैंक है, इसको कितना आएगा? 90 और तीसरा रैंक को कितना आएगा? 70। लेकिन इसमें इधर से रैंक कर दिया, आमतौर पे रैंक इसे नहीं करते। तो ये 100 वाले और 90 वाले के बीच का डिफरेंस कितना है? 10। यहां रैंक से ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि यदि हम रैंक दे दिए किसी को पहला, किसी को दूसरा और किसी को तीसरा, तो उसके बीच का जो डिफरेंस है वो इक्वल नहीं है जी। मतलब यहाँ यूनिट का भी कंसेप्ट नहीं और एब्सोल्यूट जीरो का कंसेप्ट नहीं। इंटरवल वाले स्केल में क्या है कि वहां यूनिट का कंसेप्ट है, इसीलिए वो टेम्परेचर की बात या फिर इंटेलिजेंस की बात हम करते हैं, लेकिन वहां भी ट्रू जीरो का कंसेप्ट नहीं है। और किसी का कोई क्वेश्चन? ऑर्डिनल स्केल में एडमिसिबल स्टैटिस्टिक्स ग्रुप में सिर्फ रैंकिंग डिफरेंस और कोरिलेशन कोएफिशिएंट कोरिलेशन ही होगा? नहीं, देखो ऑर्डिनल स्केल में जो एडमिसिबल स्टैटिस्टिक्स है उसमें रैंक डिफरेंस कोरिलेशन कोएफिशिएंट तो है ही, उसके अलावा हम लोग मीडियन और परसेंटाइल रैंक भी निकालते हैं मुख्य रूप से। तो ये मीन मेडियन और परसेंटाइल रैंक भी रैंक डिफरेंस कोरिलेशन के अलावा हम लोग निकालते हैं। और किसी का कोई क्वेश्चन? सर रेशियो स्केल में एडमिसिबल स्टैटिस्टिक्स कौन कौन सा हो सकता है? अच्छा हाँ, रेशियो स्केल में किसी स्टैटिस्टिक्स की हमने बात नहीं की, लेकिन एक बात हम लोग ने इंटरवल स्केल में की है।
इंटरवल स्केल के लास्ट में जब तुम देखोगे तो आएगा कि कौन स्टैटिस्टिक्स इसमें नहीं लगा सकते हैं, नहीं इसके आगे है, देखो यहाँ the only statistics which cannot be applied in interval measurement is coefficient of variation. तो एक तो coefficient of variation हम लोग निकाल सकते हैं ratio scale में, और दूसरा concept है geometrical mean का. जैसे तुम देखते हो कि जब 2 है, 4 है, 6 है, 8 है, तो ये कॉमन डिफरेंस बोलते हैं इसको. ये कॉमन डिफरेंस 2 है. उसी तरह से 3, 9, 12, क्या होगा तीसरा? 15. 15 कैसे होगा 3 से? यदि कॉमन रेशियो इसका कॉमन रेशियो कितना होगा 3, तो कितना होगा? फिर क्या होगा? तो इस तरह के सीरीज को हम क्या करते हैं? ज्योमेट्रिकल मीन. तो ज्योमेट्रिकल मीन निकालने में हम लोग क्या कर सकते हैं? रेशियो स्केल ऑफ इंटरवल का इस्तेमाल कर सकते हैं. तो मतलब मुख्य रूप से ज्योमेट्रिकल मीन और ये क्या है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन में एडमिसेबल स्टैटिस्टिक्स है रेशियो स्केल के काम. और किसी का कोई क्वेश्चन? आई स्क्वायर के उपयोग के लिए कौन सा स्केल? काई स्क्वायर. यस सर, काई स्क्वायर. काई स्क्वायर के उपयोग के लिए कौन सा स्केल ऑफ मेजरमेंट उपयुक्त है? मतलब इसका प्रश्न है कि काई स्क्वायर स्टैटिस्टिक्स के इस्तेमाल के लिए शुरू से नॉमिनल, ऑर्डिनल, रेशियो और इंटरवल स्केल में से कौन सा उपयुक्त है. देखो सबसे पहले समझो कि काई स्क्वायर निकलता कैसे. काई स्क्वायर की जब हम बात करेंगे तो उसमें ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी की बात करता है और फिर एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी की बात करता है. और जरा शुरू का स्लाइड देखो, जब हम लोगों ने शुरू में बात की थी नॉमिनल स्केल में, तो यहां देखो कि एडमिसेबल स्टैटिस्टिक्स कौन कौन है. फ्रीक्वेंसी है, और यहां हमने क्या कहा? ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी. तो हमको लगता है कि काई स्क्वायर में हम लोग नॉमिनल स्केल के का भी इस्तेमाल कर सकते हैं. बहुत ज्यादा उसमें ये जाने की जरूरत नहीं है हमको लगता है. हाँ, एक चीज ये ध्यान हमेशा रखना है कि पैरामेट्रिक टेस्ट जो टी टेस्ट है और एफ टेस्ट है और फिर एक जेड टेस्ट है, उसके क्रम में हम लोग जिस स्केल ऑफ मेजरमेंट का इस्तेमाल करेंगे वो मिनिमम इंटरवल लेवल का हो. नॉमिनल और ऑर्डिनल लेवल का यदि स्केल है तो पैरामेट्रिक स्टैटिस्टिकल टेस्ट का इस्तेमाल आमतौर पे सजेस्ट करते हैं स्टैटिस्टिशियन या रिसर्चर की नहीं करना चाहिए. और कोई प्रश्न? ओके, थैंक यू.